गाइस, नमस्कार, सत श्री अकाल, केम छो और क्या हाल है आप सभी का गाइस। एंड गुड मॉर्निंग गाइस। आप देख सकते हैं इतना प्यारा प्लेस है गाइस। दिस इज़ फॉग। मतलब मैं अभी आया हूँ गाइस यूपी, जिससे डुमरियागंज प्लेस, और आप देख सकते हैं कितना प्यारा फॉग है यहाँ पे। एंड इज़ द फैंटास्टिक क्लाइमेट और दिस इज़ ब्यूटीफुल नेचर और मज़ा आ गया गाइज़ यहाँ पे आके। एंड इतना प्यारा प्लेस है गाइज़, आपको बता नहीं सकता। बहुत ही प्यारा प्लेस है गाइज़, फैबुलस प्लेस। और यहाँ पे इतना ज़्यादा फॉग हो रहा है गाइज़, ज़्यादा फॉग हो रहा है और मतलब कमाल का फॉग हो रहा है। और इतनी प्यारी ठंडी है, मतलब मज़ा आ रहा है ठंडी का। अगर आप लुत्फ़ उठाना चाहते हैं तो आप यूपी आ सकते हैं। यूपी में कोई भी प्लेस में आप जाइए, जैसे कि लखनऊ है, ठीक है, गोरखपुर है, बस्ती है, ठीक है, एंड इटावा है। इससे काफ़ी सारे प्लेस है जो यूपी में काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ का जो नेचर है, क्लाइमेट जो है, वो बहुत ही प्यारा है। सो आप यहाँ पे आके आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं गाइस। एंड मतलब क्या बताऊँ आप सभी को, मतलब इतना प्यारा प्लेस है, इतना प्यारा प्लेस है कि आप इस प्लेस को सिर्फ बोलते हैं ना, तस्वीरों में आप देखना चाहते हो, बट अगर आप इस चीज़ को लुत्फ़ उठाना चाहते हो तो अगर आप यूपी साइड में आते हो तो आपके लिए ये बहुत ही प्यारा प्लेस है गाइस। मतलब कमाल का प्लेस है। ऐसा प्लेस आपको कहाँ मिलेगा? इतना अच्छा फॉग, हाँ, इतनी अच्छी फॉग, माय गॉड। देख सकते हैं आप कितना सारा फॉग है गाइस। अब वहाँ तक आप देख सकते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ दिखेगा भी नहीं, क्योंकि इतनी फॉग है, इतनी ज़्यादा फॉग है। और गाइस ये 2 दिन से बहुत फॉग हो रहा है और 2 दिन से बहुत ज़्यादा। देखिए आप सूरज भगवान को देख सकते हैं, जो मॉर्निंग में 8 o'clock को निकले थे, मतलब समथिंग 6 बजे ही निकल गए थे, पर उनको विकसित होने में उनको काफ़ी टाइम लग गया, तो 8 बजे तक पूरा निकल चुके थे। बट फॉग जैसे बढ़ता गया तो वो अभी अंदर धीरे धीरे जा रहे हैं। कुछ टाइम के बाद वो बहुत ही कम दिखेंगे और कुछ टाइम के बाद तो बिल्कुल गायब हो जाएंगे। सो ऐसा प्लेस है गाइस कि जहाँ पे लोग आना चाहते हैं, ठीक है। इससे भी अच्छे अच्छे प्लेस हैं। एंड क्योंकि ये नेचर प्लेस है गाइस, मतलब कमाल का नेचर है। ऐसा नेचर आपको कहीं में नहीं मिलेगा, मतलब ढूंढने पे भी नहीं मिलेगा। कमाल की नेचर प्लेस है गाइस। सो गाइज़, मैं आप सभी को एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आप कभी भी यूपी साइड आते हैं सो आप ज़रूर इस प्लेसेस पे आइए, जैसे कि है लखनऊ है, ठीक है, गोरखपुर है, बस्ती है, गोंडा है, खलीलाबाद है, फैज़ाबाद, अयोध्या है। सो काफ़ी सारे प्लेस हैं, तो आप साथ ही साथ दर्शन भी कर सकते हैं अयोध्या में श्री राम जी का, हनुमान जी का, और आप साथ ही साथ इस चीज़ का आप लुत्फ़ भी उठा सकते हैं। और बनारस आप जाएंगे तो गाइज़ आपको तो स्वर्ग ही मिल जाएगा। बनारस इतना प्यारा प्लेस है गाइज़, इतना प्यारा प्लेस है कि वाह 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 वाह, मज़ा आ जाएगा वहाँ पे नहाने। और इस समय अगर आप जाते हो तो ये तो नेचर इतना अच्छी रहती है, ऊपर से आप जब नहाओगे गाइज़ जाके वहाँ पे बनारस की नदी में, घाट पे, सो आपको इतना आनंद आएगा। मतलब थोड़ा सा ठंडी लगेगा, कपकपी होगी आपका बॉडी पूरा, ऐसा बोलते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं, जो कांपते हैं बॉडीज़, ठीक है, थरथराना, ठीक है। सो गाइज़ काफ़ी कंपन होगा आपके बॉडी में। सो बट आप नहाओगे तो गाइज़ वहाँ पे घाट पे, तो बनारस के घाट पे, तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। क्योंकि ऐसे टाइम में तो एंजॉय इंसान ज़रूर करता है। कब तक इंसान अपने वर्क में बिज़ी रहेगा, अपने बिज़नेस लाइन में बिज़ी रहेगा, थोड़ा नेचर में भी आके थोड़ा खुद को अपने उस चीज़ में ढालना भी ज़रूरी होता है, क्यों ऐसे सब प्लेसेस कहाँ पे मिलते हैं गाइस। और सेकेंड चीज़ ये है, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है गाइस। सो लाइफ को अच्छे से जियो। इंसान की लाइफ में तो टेंशन लगी रहती है, तो उसमें इंसान कुछ नहीं कर सकता, बट थोड़ा उस टेंशन से थोड़ा बाहर आके भी इंसान को ये चीज़ें करनी चाहिए, ताकि उसका माइंड भी थोड़ा अच्छा हो और थोड़ा और उसके नेचर में, उसके बॉडी में थोड़ा चेंजेस हो। सो गाइज़, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, आप ज़रूर आए यूपी साइड में। आप कभी भी आते हैं तो ज़रूर आइए। और ये जो प्लेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बहुत ही प्यारा प्लेस है यूपी का, इससे डुमरियागंज। इस गांव का नाम है इज़ हल्लौर, जो काफ़ी फेमस है हर जगह।
एंड यहाँ के लोग भी बहुत ही प्यारे, बहुत ही स्वीट है। एंड गाइज अमेजिंग प्लेस है गाइज, ऐसा प्लेस आपको कहीं नहीं मिलेगा, ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। बट जिसे यूपी बोलते हैं ना, स्वर्ग है, स्वर्ग गाइज, स्वर्ग। यूपी में आना है तो आपको गाइज बहुत ज़्यादा इन्जॉय करने को मिलेगा। एंड यहाँ पे काफ़ी सारी मंदिर हैं जो किसी स्वर्ग से कम नहीं है गाइज। सो आप ज़रूर आएँ। सो इस क्लाइमेट का भी लुत्फ़ उठाइए और साथ ही साथ आप जाके दर्शन भी कीजिए। जैसे कि अयोध्या है, श्री राम जन्मभूमि है, एंड हनुमानगढ़ी है वहाँ पे, तो वहाँ पे जाके दर्शन कर सकते हैं। बनारस जाके दर्शन कर सकते हैं। बहुत सारे मंदिर हैं जो काफ़ी सारे प्यारे एंड स्वीट हैं, जो काफ़ी फेमस मंदिर हैं। जो इंसान मन्नत भी मानता है वो काफ़ी पूरा भी होता है। ऐसा नहीं है कि आप मांगे तो आपका कुछ पूरा नहीं होता है, सारी चीज़ें पूरी होती है अगर आपका मन में श्रद्धा है, आपकी भावना नहीं है। सो गाइज़ आप आइए यहाँ पे और इन्जॉय कीजिए इस रुत को। तभी के लिए हम यहाँ से लेते हैं अलविदा। जल्द मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। सो प्लीज़ गाइज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और बेल आइकॉन को दबा दीजिएगा ताकि आपको और अच्छे वीडियोस मिलते रहे। और गाइस ऐसे प्यार एंड सपोर्ट आप करते रहिए। तभी के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, सत श्री अकाल, आदाब एंड नमस्कार।